तुर्की में तमाम गैर मुल्कियों को काम शुरू करने से पहले वर्क परमिट हासिल करना चाहिए अगर आपने बैन अवी तहफ़ के लिए दरखास्त दी है और आपको महाजरीन या मातहत तहफ़ का दर्जा हासिल है तो आपको वर्क परमिट के लिए दरखास्त देने की जरूरत नहीं है ताहम अगर आप बैन अवी तहफ़ की दरखात दहंदा है या मशरू पना गजी की हैसियत रखते हैं तो आपको वर्क परमिट की जरूरत है आपके मालिक या नौकरी देने वाले को सरकारी वेबसाइट के जरिए आपके लिए दरखास्त देनी चाहिए आप अपनी आईपी रजिस्ट्रेशन की दरखास्त मुकम्मल करने के छह माह बाद वर्क परमिट के लिए दरखास्त दे सकते हैं इस बात को यकीनी बनाएं कि आपकी मुलाजमत की जगह आपके रजिस्ट्रेशन के शहर से मिलता हो तुर्की में गैर मुल्कियों के लिए कुछ पेशे ममनू हैं मजीद फैरिस को देखने के लिए बर करम हमारा मालूमती प्लेटफॉर्म चेक करें अगर आप सेहत तालीम या तहकीक और तरक्की के शोबे में काम करना चाहते हैं तो आपको दरखास्त देने से पहले इब्तदाई इजाजत हासिल करनी होगी दरखास्त मुकम्मल करने के बाद अगर आपकी दरखास्त मंजूर हो गई है तो आपके मालिक या नौकरी देने वाले को ई मेल मौसू होगी अगर आप अपने नामे में तोसी करना चाहते हैं तो आपके मालिक या नौकरी देने वाले को ई गवर्नमेंट वेबसाइट के जरिए मियाद खत्म होने की तारीख से पहले तो दरखास्त देनी चाहिए बरए करम नोट करें की आपका वर्क परमिट सिर्फ एक खास काम की जगह के लिए जारी किया जाता है इसलिए आपको मौसू होने वाली वर्क परमिट के साथ किसी दूसरी नौकरी आरोप मुलाजमत नहीं दी जा सकती आपका मालिक या नौकरी देने वाला आपको कानूनी तौर पर तयशुदा कम से कम उजरत से नीचे उजरत अदा नहीं कर सकता इसके अलावा आपके मालिक या नौकरी देने वाले को आपको सोशल सिक्योरिटी सिस्टम में रजिस्टर करना चाहिए और आपका सोशल सिक्योरिटी प्रीमियम मुस्तकिल बुनियादों पर अदा करना चाहिए यह वीडियो मुकम्मल तौर पर मालूमती मकासद के लिए है जिसे गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलिडरिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स तर्की के इश्राक से तैयार की गई है